بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. تمام تعریفیں اللہ رب العزت کے لیے ہیں کہ جس نے انسانیت کی ہدایت کے لیے اپنا کلام پاک نازل فرمایا اور اپنی شریعت ہمیں عطا کی اور پھر مزید اس پر اللہ رب العزت کا ہمیں شکر ادا کرنا چاہیے کہ اس کتاب اس شریعت اور اس دین کی حفاظت کا انتظام رہتی دنیا تک اپنے ذمے لیا ہے. قرآن کریم کا اگر ہم بغور مطالعہ کریں تو اس کا ایک ہی بنیادی موضوع ہمیں نظر آتا ہے اور وہ ہے ہدایت. انسانیت کی ہر طرح کی ہدایت کا انتظام اللہ رب العزت نے اپنی اس کتاب میں اپنے اس کلام پاک میں فرما دیا ہے. قرآن کریم کے مطالعے سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ اللہ رب العزت نے ہم انسانوں کو ایک بہت ہی اہم اور عظیم عبادت کی بڑی تاکید کی ہے اور وہ عبادت ہے استغفار. چونکہ انسان کی فطرت ہے کہ یہ بھول جاتا ہے, اس سے غلطی ہو جاتی ہے, یہ اتنا پختہ ارادے کا مالک نہیں ہے. یہی وجہ ہے کہ اللہ رب العزت نے اپنی شریعت میں استغفار جیسی عظیم عبادت کو ہمارے لیے واجب قرار دیا ہے اور ہمیں بار بار تاکید کی ہے کہ ہم اپنی زندگی میں اللہ رب العزت سے استغفار طلب کرتے رہیں. اور پھر اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ عبادت اللہ رب العزت کے ہاں انتہائی اہمیت کی حامل ہے اور اس کا فائدہ انسانیت کو بہت زیادہ ہوتا ہے. اس سے ہمارے گناہ معاف ہوتے ہیں, ہمارے گناہوں کا کفارہ ادا ہوتا ہے, انسانوں کے درجات بلند ہوتے ہیں, اور سب سے بڑھ کر یہ کہ گناہگاروں کو اور اللہ تعالیٰ کے نافرمانوں کو اللہ رب العزت کی بخشش اور مغفرت میسر آتی ہے. یہی وجہ ہے کہ اگر ہم قرآن کریم کا مطالعہ کریں تو ہم دیکھتے ہیں کہ تقریباً تمام انبیاء نے اپنی قوم کو ہمیشہ استغفار جیسی عظیم عبادت کے اہتمام کی تنبیہ کی ہے. مثال کے طور پر دیکھیے سورہ نوح کی آیت نمبر 10 جس میں اللہ رب العزت کا ارشاد ہے کہ حضرت نوح علیہ السلام اپنی قوم کے بارے میں کیا کہتے ہیں, فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ, تو میں نے ان سے کہا ہے کہ اپنے رب سے استغفار طلب کرو, اِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا, وہ بہت ہی بخشنے والا اور بہت زیادہ توبہ اور استغفار قبول کرنے والا ہے. اسی طرح ہم دیکھتے ہیں ایک اور مثال حضرت ہود علیہ السلام کی, سورہ ہود کی آیت نمبر 52 دیکھیے جس میں وہ کہتے ہیں اپنی قوم کو مخاطب کرتے ہوئے اسی عظیم عبادت کے اختیار کرنے کا انہیں حکم دیتے ہیں, وَيَا قَوْمِ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ, اے میری قوم اپنے رب سے استغفار طلب کر لو, اپنے گناہوں کی معافی مانگ لو, اپنی غلطیوں پر نافرمانیوں پر بخشش طلب کرو, ثُمَّ تُوبُوا إِلَيْهِ, پھر توبہ کر کے اسی کی طرف پلٹ جاؤ. پھر دیکھیے شعیب علیہ السلام کی مثال کا ذکر اللہ رب العزت نے قرآن کریم میں کیا ہے, اور مثال کے طور پر دیکھیے سورہ ہود کی آیت نمبر 90 جس میں وہ بھی اپنی قوم کو استغفار کی تاکید کرتے ہیں, وَاسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ, اور اپنے رب سے استغفار طلب کرو, مغفرت طلب کرو, ثُمَّ تُوبُوا إِلَيْهِ, پھر توبہ کرو. اور اسی طرح سے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی یہی حکم دیا, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی قوم کو یہی حکم دیا, سورہ ہود کی آیت نمبر 3 دیکھیے, وَأَنِ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ, اور یہ کہ تم اپنے رب کی مغفرت طلب کرو, ثُمَّ تُوبُوا إِلَيْهِ, پھر اسی کی طرف توبہ کر کے پلٹ جاؤ. تو اس طرح سے اگر ہم دیکھیں تو یہ وہ عظیم عبادت ہے کہ جس کا اللہ رب العزت نے ہر قوم کو حکم دیا, ہر وقت کے پیغمبر نے اپنی قوم کو اس کی یاد دہانی کرائی, حتیٰ کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اپنی قوم کو یہی تاکید کی کہ اپنے رب سے استغفار طلب کیا کرو, اپنی نافرمانیوں اپنی کوتاہیوں پر جو ماضی میں ہو گئی ہیں اللہ رب العزت سے بخشش طلب کیا کرو. اور اگر ہم قرآن کریم کا مزید غور سے مطالعہ کریں تو ہم یہ بھی دیکھیں گے کہ استغفار کا ذکر اللہ رب العزت نے دیگر عظیم عبادتوں کے ساتھ بھی کیا ہے.
مثال کے طور پر کبھی استغفار کا ذکر صبر کے ساتھ ہوتا ہے، کبھی استغفار کا ذکر تسبیح کے ساتھ کیا گیا ہے، اور کبھی استغفار کا ذکر آخرت میں اجر کے ساتھ کیا گیا ہے۔ اور پھر اللہ رب العزت نے استغفار طلب کرنے والوں کی تعریف بھی بہت کی ہے، اور ان کی تعریف بیان کرتے ہوئے مثال کے طور پر دیکھیے سورہ آل عمران کی آیت نمبر 135 میں اللہ رب العزت اپنے ان نیک بندوں کی تعریف کے الفاظ میں بیان کر رہے ہیں جو استغفار طلب کرنے میں دیر نہیں کرتے۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں والذین اذا فعلوا فاحشة، یہ وہ لوگ ہیں جن سے کوئی بے حیائی کا کام ہو جائے، او ظلموا انفسهم، یا اللہ کی نافرمانی کر کے اپنے اوپر زیادتی کر بیٹھے، ذکروا اللہ، پھر فوراً اللہ کو یاد کرتے ہیں، فاستغفروا لذنوبهم، تو یہ فوراً اپنے گناہوں کی مغفرت یا استغفار طلب کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ پھر اسی طرح سے آپ دیکھیے کہ استغفار کرنے والوں کی تعریف کرتے ہوئے اللہ رب العزت نے سورۃ الانفال کی آیت نمبر 33 میں فرمایا ہے کہ جو لوگ استغفار طلب کرتے ہیں اللہ رب العزت انہیں عذاب میں مبتلا نہیں کریں گے۔ اور یہ بہت ہی بڑی خوشخبری ہے، یہ چھوٹی بات نہیں ہے۔ اللہ رب العزت کا ارشاد ہے وَمَا كَانَ اللَّهُ مُعَذِّبَهُمْ وَهُمْ يَسْتَغْفِرُونَ، اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کو کبھی عذاب میں مبتلا نہیں کریں گے جو اللہ رب العزت سے استغفار طلب کرنے والے ہیں۔ اسی طرح سے سورۃ الزاریات کی آیت نمبر 18 دیکھیے جس میں اللہ تعالیٰ نے خاص طور پر سحری کے وقت یعنی جو تہجد کا وقت ہوتا ہے اس وقت میں استغفار طلب کرنے والوں کی بڑی تعریف کی ہے، اور ان کی تعریف بیان کرتے ہوئے فرمایا وَبِالْأَسْحَارِ هُمْ يَسْتَغْفِرُونَ، اللہ تعالیٰ کے یہ جو پیارے بندے ہیں یہ سحری کے وقت اللہ رب العزت سے استغفار طلب کرتے ہیں، یعنی خاص طور پر اس وقت میں اللہ رب العزت سے استغفار طلب کرنا اللہ رب العزت کو بہت پسند ہے۔ قرآن کریم کی چند آیات میں نے آپ سے شیئر کیں اور کس طرح اللہ رب العزت نے 2 سے 3 انداز میں، یہ میں نے چند مثالیں شیئر کیں، یہ ساری نہیں ہیں، یہ چند مثالیں آپ کے سامنے رکھنے کا مقصد یہ ہے کہ آپ کو اس سے پتہ چلے گا کہ استغفار جیسی عظیم عبادت کی قرآن کریم میں کتنی اہمیت بیان کی گئی ہے، اور پھر میں نے آخری چند آیات آپ کے سامنے 2 سے 3 رکھیں کہ اللہ تعالیٰ نے کس طرح سے مغفرت طلب کرنے والوں کو عظیم خوشخبری سنائی ہے، ان کی تعریف بیان کی ہے کہ وہ استغفار طلب کرنے میں دیر نہیں کرتے، اپنے رب اگر بھول بھی جائیں تو اپنے رب کی طرف پلٹتے ہیں، اور سحری کے وقت اس کی مغفرت طلب کرنے کی کوشش کرتے ہیں جبکہ اس وقت سب لوگ سو رہے ہوتے ہیں۔ آئیے دیکھتے ہیں کہ حدیث سے ہمیں استغفار جیسی عظیم عبادت کی اہمیت کے بارے میں کیا پتہ چلتا ہے۔ اس حوالے سے پہلی روایت میں آپ سے شیئر کروں گی، حضرت ابو سعید الخدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا، ابلیس نے اپنے رب سے کہا آپ کی عزت اور جلال کی قسم، جب تک بنی آدم کے جسم میں روح رہے گی میں اسے بہکاتا رہوں گا اور آپ کے رستے پر چلنے نہیں دوں گا۔ اللہ رب العزت نے جواب دیا میری عزت اور میرے جلال کی قسم، میں انہیں ان کی خطائیں، نافرمانیاں اور گناہ اس وقت تک معاف کرتا ہی رہوں گا جب تک کہ یہ استغفار کرتے رہیں گے۔ تو استغفار کرنا یہ ایک ایسی عظیم عبادت ہے جو اللہ رب العزت کو بہت محبوب ہے۔ انس ابن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کیا میں تمہیں نہ بتاؤں کہ تمہاری بیماری اور اس کی دوا کیا ہے؟ آگاہ رہو، تمہارے گناہ، تمہاری بیماریاں اور غم اور پریشانیاں ہیں۔ یعنی جو انسان گناہ کرتے ہیں اس کے نتیجے میں انہیں بیماریاں آ گھیرتی ہیں، اللہ رب العزت کی نافرمانیاں آخرکار بیماریوں کی شکل میں ظاہر ہوتی ہیں اور غم اور پریشانیوں کی شکل میں ظاہر ہوتی ہیں، اور ان کی دوا استغفار کا طلب کرنا ہے۔ تو گویا استغفار طلب کر کے ہم اپنے پرانے گناہ، اللہ رب العزت کی نافرمانیوں کو اپنے نامۂ اعمال سے صاف کر سکتے ہیں، اور اس کے نتیجے میں ہمارا عصر نو اللہ رب العزت کے ساتھ تعلق کی تجدید ہو جاتی ہے۔ ربیع ابن خیثم کہتے ہیں کہ بیماری کیا ہے، دوا کیا ہے اور شفا کیا ہے؟ فرماتے ہیں کہ بیماری گناہ ہے، اس کی دوا استغفار ہے، اور شفا کی علامت یہ ہے کہ تم توبہ کرو اور دوبارہ اس گناہ کی طرف واپس نہ آؤ۔
फिर इसी तरह से देखिए यूनुस इब्ने उबैद रहमतुल्लाह अलैह फरमाया करते, ए इंसानों तुमसे बहुत गुनाह सरजद होते हैं, लिहाजा कसरत से इस्तग़फार किया करो, क़यामत वाले दिन तुम्हारे नामे आमाल में 2 सतरे भी इस्तग़फार की निकल आई तो तुम इंतहाई मुसर्रत और खुशी पाओगे। अबुल मिनहाल रहमतुल्लाह अलैह फरमाया करते, कब्र में तुम्हारा बेहतरीन हमसाया इस्तग़फार ही होगा। अम्मा आयशा रसूलल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब बैतुल खला से निकलते तो फरमाते गुफराना का। अहले इल्म के मुताबिक इसकी 2 वजूहात हैं, ये मगफरत तलब करने का अंदाज है। और सवाल ये पैदा होता है कि उस वक्त क्यों मगफरत तलब की जाती है, तो उलमाए किराम का कहना है कि इसकी 2 वजूहात हैं। पहली वजह यह है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस हालत से बाहर निकल आए जिसमें अल्लाह ताला का जिक्र नहीं हो सकता था, और ये इंसानी तकसीर है कि अल्लाह ताला हम कुछ लम्हात के लिए आपके जिक्र से गाफिल हो गए, लिहाजा इस कोताही और तकसीर पर हम हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत की पैरवी करते हुए मगफरत तलब करते हैं। दूसरी इसकी वजह ये हो सकती है कि इंसानी कुव्वत और इंसानी ताकत अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का शुक्र अदा करने से कासिर है। अल्लाह ताला की इस अजीम नेमत पर कि जिसने पहले हमें खाना अता फरमाया, फिर इसके बाद हमारे जिस्म को इस काबिल बनाया कि वो इस खाने को हजम करके जुज़्वे बदन बना सके, और फिर इसके मुफीद अज्जा हमारे जिस्म या बदन का जुज़्व बनते हैं, और फिर अगला मैकेनिज्म काम करता है कि ग़िज़ा के फाजिल मादों को जिस्म से बग़ैर किसी तकलीफ के बाहर निकालने में मदद की। और हकीकत बात यह है कि अगर ये फाजिल मादे हमारे जिस्म के अंदर रह जाएं तो ये हमारे जिस्म को बहुत नुकसान पहुंचाएंगे। लिहाजा इस मौके पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसलिए इस्तग़फ़ार करते कि गोया आप कह रहे हों कि अल्लाह ताला हम इन नेमतों पर आपका शुक्र अदा करने से कासिर हैं, और इस तकसीर पर हमारी मग़फ़िरत हमें अता कर दीजिए, हमें बख्श दीजिए। यही वजह है कि एक और हदीस के मुताबिक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैतुल खला से निकलने के बाद ये दुआ भी किया करते, अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अज़हबा अन्निल अज़ा व आफ़ानी, तमाम तारीफ़ें उस हस्ती के लिए हैं कि जिसने मुझसे इस अज़ियत को दूर किया और मुझे आफ़ियत अता की। तो इसी तरह से देखिए कि हज़रत अबू हुरैरा रज़ील्ला ताला अन्हु फरमाते हैं कि जिसे 6 उमूर की तौफीक अता की गई वो 6 चीज़ों से महरूम ना होगा। नंबर 1, जिसे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने शुक्र अदा करने की तौफीक अता की, अब इसकी नेमतों में इजाफा ज़रूर होगा, क्योंकि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का इरशाद है, वला इन शकरतुम ला अज़ीदन्नकुम, अगर तुम मेरा शुक्र अदा करोगे मैं तुम्हारी नेमतों में इजाफा करूँगा। दूसरे नंबर पर हज़रत अबू हुरैरा रज़ील्ला ताला अन्हु फरमाते हैं, जिसे सब्र की तौफीक अता की गई वो बेहिसाब अजर से महरूम नहीं होगा। सूरतुल ज़ुमर की आयत नंबर 150 में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का वादा है, इन्नमा युवफ़्फ़स्साबिरून अजरहुम बिग़ैर हिसाब, बेशक सब्र करने वालों को उनके अजर बेहिसाब अता किए जाएंगे, यानी उसकी कोई मकदार नहीं होगी, अनलिमिटेड। तीसरे नंबर पर जिसे तौबा करने की तौफीक अता हुई वो इसकी कबूलियत से महरूम नहीं किया जाएगा इंशाअल्लाह, अल्लाह ताला हमें भी तौबा करने की तौफीक अता फरमाए। सूरह शुरा की आयत नंबर 25 में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ये खुशखबरी हमें सुनाई है, वहुवल्लज़ी यक़बलु तौबता अन इबादिही, और वही तो है जो अपने बंदों की तौबा कबूल करता है। हमारे सालहीन कहा करते थे, इंसान की ज़िंदगी का अफजल तरीन दिन कौन सा है। आप देखें कि हम अपनी शरीयत के मुताले से ये सीखते हैं कि साल के 12 महीनों में और दिन और रात में और हफ्तों में कुछ महीने ऐसे आते हैं जो बहुत फजीलत वाले हैं, जैसे आजकल हुरमत वाले महीनों का आगाज़ हो चुका है, इन दिनों में की गई नेकियां आम दिनों में की गई नेकियों के मुकाबले में ज़्यादा सवाब पाती हैं, और अक्लमंदी का तकाजा ये है कि इन दिनों को बहुत सोच समझ के प्लान करके अपनी आखिरत बनाने के लिए गुजारा जाए। फिर इसी तरह से रमज़ान का महीना आता है, बहुत फजीलत वाला महीना है। फिर आप देखिए कि रमज़ान में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इंतहाई फजीलत वाली रात लैलतुल क़द्र रख दी है,
उसमें भी नेक आमाल होने चाहिए ताकि हम उसकी बरकतों से और खैर से फ़ायदा उठा सकें। फिर जुमे का दिन बहुत फजीलत वाला दिन होता है, ये सरदार दिन है और ये मोमिनों के लिए ख़ास तौर पर ईद का दिन है। यौम अरफा का दिन बहुत फजीलत का दिन है, उस दिन खूब दुआएं मांगी जानी चाहिए, इसे हमारे सालहीन दुआ का दिन भी कहा करते थे। तो ये जो अफजल तरीन दिन है, उलमाए किराम का कहना है कि इससे भी ज़्यादा अफजल तरीन दिन एक इंसान की ज़िंदगी में आता है और ये वो दिन है जब इसकी तौबा कबूल हो जाए, क्योंकि जब एक मुसलमान की तौबा कबूल हो जाती है तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हुक्म देते हैं कि अब इसके नामे आमाल से पिछली सारी नाफरमानियाँ, पिछले सारे गुनाह साफ कर दिए जाएँ और हर एक के बदले में नेकियाँ लिख दी जाएँ। तो किस कदर अजीम खुशनसीबी है और किस कदर खुशकिस्मती है उस इंसान की, उस मुसलमान की, कि जिसकी तौबा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कबूल कर लें और ये उसकी ज़िंदगी का अफजल तरीन दिन होगा। दूसरे अल्फाज में ये उसकी लाइफ अचीवमेंट होगी। चौथे नंबर पर देखिए, हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, जिसे इस्तग़फ़ार की तौफीक अता की गई वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की मग़फ़रत से महरूम नहीं होगा। फिर पाँचवें नंबर पर फरमाते हैं, और इसकी दलील सूरह नूह की आयत नंबर 10 है, जिसमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का इरशाद है, फ़कुल तस्तग़फ़िरू रब्बकुम इन्नहू काना गफ्फारा, तो मैंने इनसे कहा है कि अपने रब से मग़फ़रत तलब करो, बेशक वो मग़फ़रत करने वाला है, बख्शने वाला है। पाँचवें नंबर पर फरमाया, जिसे दुआ करने की तौफीक अता की गई वो दुआ की कबूलियत से महरूम नहीं किया जाएगा, क्योंकि सूरह गाफिर की आयत नंबर 60 में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का इरशाद है, वक़ाल रब्बुकुम उदउनी अस्तजिब लकुम, और तुम्हारे रब ने फरमाया मुझे पुकारो मैं तुम्हारी दुआएं कबूल करूँगा। और छठे नंबर पर, जिसे अल्लाह ताला की राह में खर्च करने की तौफीक अता की गई इसे अल्लाह ताला की तरफ से माल में इजाफे और बरकत से महरूम नहीं किया जाएगा, क्योंकि सूरह सबा की आयत नंबर 39 में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का इरशाद है, वमा अनफ़क़्तुम मिन शैइन फ़हुवा युख़लिफ़ुहु, और तुम जो कुछ भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के रास्ते में खर्च करोगे वो तुम्हें इससे ज़्यादा बेहतर अता करेगा। तो ये है हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस और हमारे सालहीन के अक़वाल, के जिससे पता चलता है कि इस्तग़फ़ार जैसी अजीम इबादत हमारे दीन में किस कदर अहमियत की हामिल है। अब हम आते हैं अगली बहस की तरफ, और वो ये है कि हमने देखना ये है कि ये जो लफ्ज़ इस्तग़फ़ार है इसका क्या मतलब है। इस हवाले से अहले इल्म का ये कहना है कि गफ़रा ये जो लफ्ज़ है इसका मतलब है कि ऐसा लिबास पहना देना जो गंदगी से बचाए, और जब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त किसी को मग़फ़रत अता करते हैं तो इसका मतलब है कि वो अपने बंदे को उस अजाब से बचा लेते हैं, उस नहूसत से बचा लेते हैं, नाफरमानी और गुनाह के उस शर से बचा लेते हैं जो उसे दुनिया में भी पहुंचना था और आखिरत में भी पहुंचना था। याद रहे, हम जब भी कोई अच्छा काम करते हैं तो उसकी बरकत होती है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की फरमाबरदारी में बरकत और खैर है, और ये खैर हमें दुनिया में भी किसी न किसी शक्ल में मिलती है और आखिरत में भी मिलेगी। फिर इसी तरह से जब हमसे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की कोई नाफरमानी सरजद होती है तो उसकी नहूसत और शर होता है, वो नहूसत और शर दुनिया में भी मिलता है और आखिरत में भी क़यामत वाले दिन मिलेगा और कब्र में भी मिलेगा। तो ये तीन जगह हैं जहाँ मुसलमान को अपने किए हुए आमाल का बदला मिलता है। इसी तरह से अहले इल्म का कहना है कि इस्तग़फ़ार तलब करना कौल के ज़रिए भी होता है और अमल के ज़रिए भी होता है, यानी ये महज लिप सर्विस नहीं है, बल्कि अगर हम अपनी कोताहियों पर इस्तग़फ़ार अल्लाह ताला से तलब कर रहे हैं तो हमारे अमल और फ़ेल से इसकी दलील ये होगी कि फिर हम आइंदा के लिए हमेशा ऐसे कामों से बचने की कोशिश करें जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की नाफरमानी के ज़ुमरे में आते हैं। इसी तरह से हम देखते हैं कि कुरान करीम में इसी रूट वर्ड से, गफ़ारा से, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के बहुत सारे अस्मा भी आए हैं। मिसाल के तौर पर गफ़ूर, जो कि मुबालगे का सीगा है, तकरीबन 50 जगहों पर कुरान करीम में इसका ज़िक्र हुआ है, और गफ़ूर तारीफ़ अलिफ लाम लगाकर तकरीबन 11 जगहों पर इसका ज़िक्र हुआ है, और फ़ाल के वज़न गफ़ार जो है इस अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का ये इस्म भी तकरीबन 4 जगहों पर आया है। और इसी तरह से इब्नुल क़य्यिम रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि मग़फ़रत या बख्शिश अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का फ़ज़ल है, ये हमारा हक़ नहीं है,
अगर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हम इंसानों को ये फ़ज़ल मग़फ़रत और बख्शिश का ना भी अता करते और अपने हक़ को इस्तेमाल करते हुए हमारी पकड़ करते तो भी ये अदल व इंसाफ के ख़िलाफ़ नहीं था। लेकिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमारी फ़ौरन पकड़ करने की बजाय हम इंसानों को ढील दी है और मग़फ़रत तलब करने की ऑप्शन दी है, ये हमारा हक़ नहीं है, ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से उसका फ़ज़ल है। क़ुरान करीम का जब हम मुतालिया करते हैं तो हम देखते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने क़ुरान करीम में इस्तिग़फ़ार का ज़िक्र मुख्तलिफ कॉन्टेक्स्ट में या मुख्तलिफ पैरायों में किया है। इसमें मिसाल के तौर पर पहली नंबर पर जब हम देखते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फ़रिश्तों का मोमिनों के लिए इस्तिग़फ़ार तलब करने का ज़िक्र किया है, और इस हवाले से मिसाल के तौर पर देखिए सूरह गाफिर की आयत नंबर 7, जिसमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का इरशाद है, अल्लज़ीना यहमिलून अलअर्श व मन हौलहु युसब्बिहून बिहम्दि रब्बिहिम व युमिनून बिही व यस्तग़फिरून लिल्लज़ीना आमनू। ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के वो मुकर्रब फरिश्ते जो कि अर्श को उठाए हुए हैं और जो अर्श के गिर्द है वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तस्बीह बयान करते हैं उसकी हम्द के साथ, और अल्लाह पर ईमान लाने वाले हैं, और इन मुकर्रब फरिश्तों की आखिरी सिफ़त क्या बयान की कि वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से इस्तग़फ़ार तलब करते रहते हैं ईमान वालों के लिए। फिर सूरह शूरा की आयत नंबर 5 देखिए, जिसमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का इरशाद है, वल मलाइकतु युसब्बिहूना बिहम्दि रब्बिहिम, और ये जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के फरिश्ते हैं ये अल्लाह ताला की तस्बीह बयान करते रहते हैं और उसकी हम बयान करते रहते हैं, वयस्तग़फिरूना लिमन फिल अर्दि, और ज़मीन में जो भी है उनके लिए मग़फ़रत तलब करते रहते हैं। अहले इल्म के मुताबिक ईमान लाने की वजह से हमें जो फजीलतें हासिल होती हैं, जो एज़ाज़ हासिल होते हैं, जो प्रिविलेजेस मिलती हैं, उनमें से एक ये है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के इंतहाई मुकर्रब फरिश्ते हमारा ज़िक्र, हमारे लिए मग़फ़रत तलब करना, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के इंतहाई करीब उसके अर्श के गिर्द ज़िक्र करते रहते हैं, और वो मेरे लिए और आपके लिए अल्लाह ताला से मग़फ़रत और बख्शिश तलब करते हैं। तो आप ये देखिए कि ईमान लाने से हमारी क़द्र व क़ीमत में किस कदर इजाफ़ा हो गया, कि हमारा ज़िक्र कहाँ पर होता है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के पास, और कौन करता है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के इंतहाई मुकर्रब फरिश्ते जो उसके अर्श को उठाए हुए हैं और जो उसके अर्श के गिर्द चक्कर लगा रहे हैं। ये ईमान की वजह से, ये ईमान की फजीलत की दलील है कि ईमान लाने की वजह से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमें ये प्रिविलेज, ये एज़ाज़ अता किया है। और हकीकत बात यह है कि हमें इस अजीम एज़ाज़ पर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का शुक्र गुज़ार होना चाहिए कि उसने हमें अपने मोमिन बंदों में शुमार किया। इसी तरह से इस आयत के मुताले से हमें यह पता चलता है कि ये जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के फरिश्ते हैं ये ईमान वालों से बड़ी मोहब्बत रखते हैं, यही वजह है कि वो उनके लिए इस्तग़फ़ार तलब करते हैं, चाहे ये साहिब ईमान ज़मीन में हों या आसमान में हों। इस ईमान की वजह से इनकी आपस में मोहब्बत है। तो देखिए, ईमान की वजह से जो प्रिविलेजेस हमें मिले, जो फजीलतें हमें हासिल हुई, उनमें पहली ये है कि हमारा ज़िक्र एक इंतहाई बुलंद और आला और अरफा मुकाम पर होता है, मेरे और आपके लिए मग़फ़रत तलब हो रही है, और फिर इस ईमान की वजह से हम आपस में एक दूसरे के साथ एक रिश्ते में बंधे हुए हैं, और ये फरिश्ते हमसे मोहब्बत करते हैं क्योंकि हम अल्लाह ताला के ईमान वाले बंदे हैं। और फिर उसके बाद हमारे ऊपर ये वाजिब या फ़र्ज़ आयद होता है, अगर हमें फरिश्तों के हुकूक़ का पता है, कि हम भी उनके लिए इसी तरह की मोहब्बत का इजहार करें। मतरफ इब्ने अब्दुल्ला रहमतुल्लाह अलैह फरमाया करते थे, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की मखलूक में से सबसे ज़्यादा इंसानों के खैरख्वाह फरिश्ते हैं, और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की मखलूक में सबसे ज़्यादा मोमिनों को धोखा देने वाली मखलूक शैतानों की है। तो इससे हमें पता चलना चाहिए कि फरिश्ते हमारा भला चाहते हैं, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के फरिश्ते हमारे लिए खैर चाहते हैं, वो हमारे ईमान की वजह से हमसे मोहब्बत करते हैं, और ना सिर्फ ये कि हम अपने लिए मग़फ़रत तलब कर रहे हैं बल्कि वो हमारे लिए एक बहुत ही बाबरकत जगह पर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के इंतहाई करीब हमारी मोहब्बत में हमारे लिए इस्तग़फ़ार तलब कर रहे हैं। और फिर
ये इस्तग़फ़ार क्या तलब करते हैं? इस हवाले से देखिए कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का इरशाद है, फ़ग़फ़िर लिल्लज़ीना ताबू वत्तबऊ सबीलका। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी हुक्म देते हैं कि ऐ पैगम्बर, आप भी बख्शिश तलब कीजिए उन लोगों के लिए जो तौबा करने वाले हैं और आपके रस्ते पर चल रहे हैं। तो इससे पता चला कि कुफ़ार के लिए ये मग़फ़िरत नहीं है और ये एजाज़ नहीं है, ये एजाज़ सिर्फ़ और सिर्फ साहिबे ईमान को हासिल है और इस पर हमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का शुक्र गुज़ार होना चाहिए। दूसरे नंबर पर देखिए, कुरान करीम के मुताले से हमें पता चलता है इस्तग़फ़ार की एक और किस्म का, कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के पैगंबर यानी फ़रिश्तों के बाद पैगंबर भी मोमिनों के लिए इस्तग़फ़ार तलब करते हैं और करते रहे। और इसकी दो किस्में हैं, पहला है आम इस्तग़फ़ार तलब करना यानी कुल मोमिनों के लिए, कुल मोमिनात के लिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से मग़फ़रत तलब करना। और इस हवाले से हज़रत नूह अलैह सलाम ने फरमाया, और वो इस तरह से इन अल्फाज में इस्तग़फ़ार तलब करते थे, देखिए सूरह नूह की आयत नंबर 28, रब्बिग़फ़िरली वली वालिदैया, ए अल्लाह ताला मुझे मग़फ़रत अता कीजिए और मेरे वालदैन को भी, वलिमन दखल बैती मुमिनन वलिल मुमिनीन वल मुमिनाती, और जो भी मेरे घर में दाखिल हो जाए ईमान की हालत में, और मोमिन मर्दों और मोमिन औरतों को, वला तज़िद अज़्ज़ालिमीन इल्ला तबारा, और ज़ालिमों को तबाही से दोचार कीजिए। तो हज़रत नूह अलैहिस्सलाम भी साहिब ईमान मर्दों के लिए, साहिब ईमान ख़वातीन के लिए मग़फ़रत तलब किया करते थे और ये दरअसल ईमान के रिश्ते की वजह से है। फिर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम भी किस तरह से आम मोमिनों के लिए मग़फ़रत तलब करते थे, सूरह इब्राहीम की आयत नंबर 41 देखिए, जिसमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उनके अल्फाज का जिक्र किया है, रब्बन अग़फ़िर ली वली वालिदैया वलिल मुमिनीना यौम यक़ूमुल हिसाब, अल्लाह ताला मेरी मग़फ़रत कर दीजिए और मेरे वालदैन के लिए और मोमिनों के लिए जिस दिन हिसाब कायम होगा। इस हवाले से मुफस्सरीन किराम का कहना है कि ये जो दोनों दुआएं मैंने आपके सामने रखी हैं, इसमें हर मोमिन मर्द और मोमिन औरत क़यामत तक के लिए उनके लिए दुआ कर दी गई है। यानी अभी जब मैं और आप नहीं थे तो उस वक्त हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने, हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने मेरे और आपके लिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से मग़फ़रत तलब की। तो ये तो है आम मग़फ़रत की मिसाल कि किस तरह से पैगंबर कुल मोमिनों के लिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से मग़फ़रत तलब करते रहे हैं। और यकीनन जब हमें ये पता चलता है तो हमारे दिल में हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के लिए, हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के लिए और दीगर अंबियाए किराम के लिए मोहब्बत के जज्बात और एहतराम के जज्बात ज़रूर पैदा होते हैं कि ये लोग हमसे सिर्फ़ इसलिए मोहब्बत करते थे, आने वाली नस्लों के लिए भी दुआ करते थे कि अल्लाह ताला नेक औलादें अता हों, हमारी नस्लें नेक हों और उनकी आप मग़फ़रत कीजिएगा। दूसरे नंबर पर देखिए है जो अंबिया ने मोमिनों के लिए मग़फ़रत मांगी उसकी ख़ास किस्म, जैसा कि हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने अपने भाइयों के लिए मग़फ़रत तलब की, सूरह यूसुफ़ की आयत नंबर 92 देखें, जिसमें उनका कहना था, ला तसरीब अलैकुमुल यौमा, काला, उन्होंने कहा आज तुम पर कोई मुलामत नहीं, यानी आज मैं पिछली बातें नहीं खोलूंगा, बस अब आगे से नया सिलसिला शुरू करते हैं, यग़फ़िरुल्लाहु लकुम, अल्लाह ताला तुम्हें माफ़ करे, मैंने भी माफ़ किया और अल्लाह ताला तुम्हें माफ़ करे, वह हुआ अरहमुर राहिमीन, और वो रहम करने वाला है, सब रहम करने वालों से ज़्यादा रहम करने वाला है। तो इमाम क़ुर्तुबी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, जब उन्होंने ये कहा यग़फ़िरुल्लाहु लकुम, अल्लाह ताला तुम्हें बख्श दे, अल्लाह ताला तुम्हारी मग़फ़रत कर दे, तो इसका मतलब ये है कि अल्लाह ताला तुम्हारे पिछले कियों पर पर्दा डाल दे और तुम पर रहम करे। इब्ने आशूर कहते हैं कि उनको ये दुआ देने के बाद फ़ौरन ये इसलिए कहा कि अल्लाह ताला तुम्हें माफ़ करे और तुम्हें बख्श दे, क्योंकि वो तौबा की घड़ी थी। और फिर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने पहली शरीयतों में भी ये बताया हुआ है कि जो तौबा करने वाले हैं अल्लाह ताला उनकी ज़रूर तौबा कबूल करते हैं। तो उन्होंने अपने भाइयों को कहा ला तसरीब अलैकुम अल्यौमा, मैं आज पिछली बातें, पिछले हिसाब किताब तुमसे नहीं खोलूँगा कि क्लियर की जाएँ, ये बात कहना कि किसने क्या किया था और तुम लोगों का कसूर था और मैं बेकसूर था, ये बहस में पड़े बगैर मैं तुम्हें पिछले किए पर कोई मुलामत नहीं करता, यग़फ़िरुल्लाहु लकुम, बल्कि अल्लाह से तुम्हारे लिए दुआ करता हूँ कि वो तुम्हारी पिछली नाफरमानियों, कोताहियों और गुनाहों पर पर्दा ही डाल दे और तुम पर रहम करे।
इसी तरह से इसकी एक और मिसाल है ख़ास इस्तग़फ़ार की। याकूब अलैहिस्सलाम ने जब अपने बेटों के लिए इस्तग़फ़ार तलब किया, सूरह यूसुफ़ की आयत नंबर 98 देखिए कि जिसमें उन्होंने अपने बेटों को मुखातिब करते हुए कहा, क़ाला, उसने कहा यानी याकूब अलैहिस्सलाम ने कहा, सौफ़ अस्तग़फ़िरु लकुम रब्बी, मैं अपने रब से तुम्हारे लिए मग़फ़रत की दुआ करूँगा, इन्नहु हुवल ग़फ़ूरुर रहीम, बेशक वो माफ़ करने वाला रहम करने वाला है। फिर इसी तरह से एक और मिसाल ख़ास इस्तग़फ़ार की के लिए देखिए कि हज़रत हारून अलैहिस्सलाम ने अपने भाई के लिए मग़फ़रत तलब की। देखिए सूरतुल आराफ की आयत नंबर 151, क़ाला रब्बि इग़फ़िरली वली अखी, ए मेरे रब मुझे भी मग़फ़रत अता कीजिए, मेरे भाई को भी, व अदखिलना फ़ी रहमतिका, और हमें सबको अपनी रहमत में शामिल कर लीजिए, व अंत अरहमुर राहिमीन, और आप सबसे ज़्यादा रहम करने वाले हैं। फिर इसी तरह से आम इस्तग़फ़ार की मिसाल देखिए कि जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने देखा कि उनकी कौम बछड़े की इबादत करने लग गई है, और फिर उस पर भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से सब के लिए इस्तग़फ़ार तलब किया। देखिए सूरतुल आराफ़ की आयत नंबर 155, अंत वलीयुना, अल्लाह ताला आप ही हमारी मदद करने वाले हैं, हमारे कारसाज हैं, फ़ग़फ़िर लना, हमें माफ़ कर दीजिए, वरहमना, और हम पर रहम कीजिए, व अंत खैरुल ग़ाफ़िरीन, और आप ही बेहतरीन मग़फ़रत अता करने वाले हैं। तो ये चंद मिसालें मैंने आपसे ख़ास इस्तग़फ़ार की यहाँ पर शेयर की हैं। अब हम आते हैं इस्तग़फ़ार की तीसरी किस्म की तरफ, जिसका ज़िक्र क़ुरान करीम में किया गया है, और ये तीसरी किस्म है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अपनी उम्मत के लिए मग़फ़रत तलब करना। और इसकी दो किस्में हैं। पहले नंबर पर यह कि आपने अपनी ज़िंदगी में मोमिनों के लिए मग़फ़रत तलब की है, और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आपको इसका हुक्म भी बहुत सारी आयात में दिया है। मिसाल के तौर पर देखिए सूरह आले इमरान की आयत नंबर 159, जिसमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का इरशाद है, फ़ाफ़ू अन्हुम वस्तग़फ़िर लहुम, इनसे दरगुजर कर दिया करो, और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से इनके लिए मग़फ़रत तलब किया करो। फिर इसी तरह से देखिए सूरतुल मुमतहिना की आयत नंबर 12 में फरमाया, फ़बायहुन्ना, तो इन ख़वातीन से बैत कर लें, वस्तग़फ़िर लहुन्नल्लाहा, और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से इनके लिए मग़फ़रत तलब किया करें। तो ये दो आयतें मैंने आपसे शेयर की हैं मिसाल के तौर पर। कुरान करीम में और भी बहुत सारी आयात हैं जिसमें अल्लाह ताला ने हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हुक्म दिया कि वो मोमिनों के लिए मग़फ़रत तलब किया करें। फिर इसके बाद देखिए दूसरी किस्म है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मुनाफिकीन के लिए मग़फ़रत तलब करना, और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इस पर आपको तंबीह फरमाई कि आपका मग़फ़रत तलब करना मुनाफिकीन के लिए उन्हें कोई फ़ायदा नहीं पहुंचाएगा। सूरह तौबा की आयत नंबर 80 देखिए, जिसमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का इरशाद है, इसमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का इरशाद है, इस्तग़फ़िर लहुम औ ला तस्तग़फ़िर लहुम, खा आप इनके लिए मग़फ़रत तलब करें या ना करें, यानी मुनाफिकीन के लिए, इन तस्तग़फ़िर लहुम 70 मर्रतन, हत्ता कि अगर आप इनके लिए 70 दफ़ा भी मग़फ़रत तलब करें, फ़लन यग़फ़िर अल्लाहु लहुम, अल्लाह ताला इन्हें कभी भी बख्शेगा नहीं, ذلك بأنهم كفروا بالله ورسوله, इसलिए कि इन्होंने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का कुफ़र किया और उसके पैगंबर का कुफ़र किया। तो पता ये चला कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो इस्तग़फ़ार अपनी उम्मत के लिए तलब करते थे, उसका फ़ायदा मुनाफिकों को नहीं पहुँचेगा। और ये कानून क़यामत तक के लिए है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें मुनाफ़क़त से बचाए। कभी भी ज़िंदगी में एक मोमिन के पास ये गुंजाइश नहीं कि उसका शुमार मुनाफ़िक़ीन में हो। तो हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो मुनाफ़िक़ीन के लिए मग़फ़रत तलब करते थे, उन्हें उसका फ़ायदा नहीं पहुँचेगा। चौथे नंबर पर देखिए क़ुरान करीम में इस्तग़फ़ार का ज़िक्र एक और कॉन्टेक्स्ट में भी किया गया है, और वो है मोमिनों का मोमिनों के लिए इस्तग़फ़ार तलब करना। और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इस इबादत पर उन लोगों की बहुत तारीफ़ की है जो इस इबादत को अल्लाह का तकर्रुब हासिल करने के लिए अपनी ज़िंदगी में अपनाते हैं।
सूरतुल हश्र की आयत नंबर 10 देखिए, जिसमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का इरशाद है, वल्लज़ीना जाऊ मिन बादिहिम, और जो उनके बाद आए, यकूलूना कहते हैं, रब्बना अग़फिर लना वलि इख़वानिना अल्लज़ीना सबक़ूना बिल ईमानी, ऐ हमारे रब हमारी मग़फ़रत कीजिए और हमारे उन भाइयों की जो हमसे पहले ईमान की हालत में जा चुके हैं। वला तजअल फी कुलूबिना गिल्लन लिल्लज़ीना आमनू, और ऐ अल्लाह ताला जो लोग इस वक्त साहिब ईमान हैं उनके लिए हमारे दिल में कीना ना रहे। रब्बना ऐ हमारे रब, इन्नका रऊफुर रहीम, बेशक आप इंतहाई शफ़क़त करने वाले रहम करने वाले हैं। ये एक ऐसी दुआ है कि जिसमें कुल मोमिनीन आ जाते हैं, हत्ता के सहाबा किराम भी साबिकीन में से आ जाते हैं जो उनसे पहले मोमिन गुजरे हैं, जिनका जिक्र कुरान करीम भी तारीख में बयान किया गया है हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के बाद से लेकर। और ये ईमान की फजीलतों में से फजीलत है कि मोमिन एक दूसरे को इस तरह से नफ़ा पहुँचाते हैं, एक दूसरे के लिए फ़ायदे वाले बन जाते हैं, एक दूसरे के लिए दुआएँ करते हैं, और चूंकि उनके दरमियान ईमान की वजह से भाईचारे का एक ताल्लुक बन जाता है, तो उसके नतीजे में वो आपस में ईमान की मोहब्बत को और इस ताल्लुक को महसूस करते हुए एक दूसरे के लिए दुआ करते हैं और फिर एक दूसरे से मोहब्बत भी रखते हैं। मोमिनों के लिए इस्तग़फ़ार तलब करने का बहुत अजीम सवाब है और हर साहिब ईमान को चाहिए कि वो इस नेकी में अपना हिस्सा ज़रूर डाले। उबादा इब्न सामित रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कहते हैं, मैंने हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते हुए सुना, मन इस्तग़फ़रा लिल्मुमिनीन वल्मुमिनाति, जिस किसी ने भी मोमिनों के लिए, चाहे वो मर्द मोमिन हैं या ख़वातीन हैं, मग़फ़िरत तलब की, कतब अल्लाह बिकुल मुमिन व मुमिनतिन हसना, अल्लाह ताला उसके लिए हर मोमिन मर्द और हर मोमिन औरत के बदले में नेकी लिख लेते हैं। ज़रा तसव्वुर कीजिए, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से लेकर जितने भी मोमिन गुजरे हैं, ख़्वाह वो अम्बिया हैं, ख़्वाह वो सहाबा किराम थे या अल्लाह के नेक बंदे थे, जैसे हम जिक्र करते हैं हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम का, हम कुरान करीम में ज़िक्र पढ़ते हैं फ़िरौन की नेक बीवी का, तो जितने भी मर्द मोमिन और ख़वातीन मोमिनात गुजरी हैं, जब हम उनके लिए ये दुआ करते हैं तो उसके नतीजे में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के हुक्म से हमारे नामे आमाल में हर एक शख्स यानी हर मोमिन मर्द और मोमिन औरत के बदले में नेकी लिख ली जाती है। तो ये नेकियां करोड़ों में नहीं बल्कि लातादाद बनती हैं, जिनकी गिनती का शुमार नहीं है। तो किस कदर अजीम अजर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने रखा है इस छोटे से अमल पे कि ये दुआ मांगने में हमारा एक मिनट भी सर्फ नहीं होता। तो ये थी इस्तग़फ़ार की वो चार किस्में जो कि कुरान करीम में इनका ज़िक्र आया है, और यहाँ मैंने आपसे मिसालों के तौर पर चंद शेयर की हैं। अब हम देखते हैं कि ये जो इस्तग़फ़ार की अजीम इबादत है, इसके समरात क्या हैं, एक मोमिन को दुनिया और आखरत में इससे क्या खैर और क्या फ़ायदे हासिल होते हैं। इस हवाले से नंबर एक देखिए कि हमें पता ये चलता है कि आखरत के हवाले से जो सबसे बड़ा फ़ायदा मोमिन को हासिल होता है वो ये है कि उसकी तौबा कबूल हो जाती है, पिछले तमाम गुनाह उसके नामे आमाल से मिटा दिए जाते हैं और जन्नत में दाखिले की खुशखबरी उसे मिल जाती है। और इस हवाले से सूरत उन्निसा की आयत नंबर 64 देखिए, जिसमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मोमिनों को इस्तग़फ़ार की ताकीद करते हुए फरमाया, वलौ अन्नहुम इज़्ज़लमू अन्फुसहुम जाऊका, और अगर ये अल्लाह ताला की नाफरमानी करके अपने ऊपर ज़्यादती कर ही बैठे थे तो इन्हें चाहिए था तुम्हारे पास आते, फस्तग़फ़िरुल्लाह, अल्लाह ताला से बख्शिश तलब करते, वस्तग़फ़रा लहुमुर रसूल, और अल्लाह के पैगंबर भी उनके लिए मग़फ़रत तलब करते, लवजदुल्लाह तव्वाबन रहीमा, तो ये अल्लाह ताला को तौबा कबूल करने वाला रहम करने वाला पाते। इसी तरह से अल्लाह ताला ने सूरतुल मोमिनून की आयत नंबर 109 से 111 में इस बात का जिक्र किया है कि आग वाले जो कि दुनिया की ज़िंदगी में मोमिनों का मजाक उड़ाते थे और मोमिनों का इस्तग़फ़ार तलब करने का मजाक उड़ाते थे, तो वो क़यामत वाले दिन देखेंगे और इस बात पर हसरत और नदामत और पछतावे का इजहार करेंगे कि ईमान वालों को उनके ईमान ने और उनके इस्तग़फ़ार ने कितने एज़ाज़ दिलवाए, कितने उनको अजर मिले।
दूसरे नंबर पर देखिए कि एक मोमिन को दुनिया और आखरत में इस्तग़फार की वजह से जो फ़ायदे हासिल होते हैं वो ये है, दफ़उल उक़ूबात रब्बानिया, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से जो सज़ाएं नाजिल होनी थी चाहे वो दुनिया में होती या वो आखरत में, वो टल जाती हैं। तो जैसा कि हमने शुरू में सीखा कि ये जो गम, परेशानियाँ, दुख, बीमारी, तकलीफ़ है, ये सब हमारे गुनाहों की वजह से होती है। अल्लाह ताला ये नहीं चाहते कि वो अपने बंदों को परेशान करें या उनको बीमारी में मुब्तला करें या उनको गम अता करें। और इस हवाले से इब्नुल क़य्यिम अल-जौज़िया रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि इंसानों के बाज़ गुनाहों का कफ़ारा औलाद का गम बनता है, यानी अल्लाह ताला इंसान को औलाद के ऐसे गम में मुब्तला करते हैं कि जिससे उसके गुनाहों का कफ़ारा होता है। तो जब कोई मुसलमान इस्तग़फ़ार तलब करता है तो दुनिया में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से उसे जो सज़ाएं मिलनी होती हैं, परेशानी की शक्ल में, दुख की शक्ल में, बीमारी की शक्ल में, किसी गम की शक्ल में, वो भी टल जाती है और आखरत में भी उसकी सज़ाएँ ख़त्म हो जाती हैं। सूरतुल अनफाल की आयत नंबर 33 में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का इरशाद है, वमा काना अल्लाहु मुअज़्ज़िबहुम वहुम यस्तग़फ़िरून, और अल्लाह ताला उन्हें क्यों अजाब देगा अगर वो इस्तग़फ़ार तलब करने वाले हुए। इसी तरह से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का वादा है कि इस्तग़फ़ार तलब करने के नतीजे में रिस्क अता होता है, और रिस्क एक बहुत ही वास्ट कॉन्सेप्ट है, इसे सिर्फ मालो दौलत ना समझें। इल्म भी रिस्क है, ईमान रिस्क की आला तरीन शक्ल है, जिसे अल्लाह ताला ने ईमान अता कर दिया, हिदायत अता कर दी, हिदायत जैसा रिस्क अता कर दिया, उसकी दुनिया और आखरत संवर गई है। इसी तरह से दीन का इल्म भी रिस्क है, औलाद भी रिस्क है, नेक औलाद भी रिस्क है, इसी तरह से अच्छे नेक साथी और दोस्त भी रिस्क हैं कि जिनके साथ बैठ कर इंसान के या साहिब ईमान के ईमान में इजाफा होता रहे। इसी तरह से दिल का सुकून और ज़हनी सुकून और इत्मीनान भी रिस्क है, ये सब चीज़ें रिस्क में शामिल हैं। फिर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का वादा है कि वो तुम्हें कुव्वत अता करेगा, स्ट्रेंथ देगा, यानी तुम्हारे स्ट्रॉन्ग पॉइंट्स बढ़ते जाएंगे। और इस हवाले से देखिए सूरह हूद की आयत नंबर 52 में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का इरशाद है, वया कौम इस्तग़फ़िरू रब्बकुम, ऐ मेरी कौम अपने रब से मग़फ़रत तलब करो, सुम्मा तूबू इलैही, फिर तौबा करके उसकी तरफ पलट जाओ, युरसिलिस समाअ अलैकुम मिद्रारा, वो तुम पर आसमान को बरसाएगा, वयज़िदकुम कुव्वतन इला कुव्वतिकुम, और तुम्हारी कुव्वतों में इजाफा करता चला जाएगा। आज आप देखिए कि जिस दौर से हम गुज़र रहे हैं और जिस इब्तिला और आजमाइश में हम पड़े हुए हैं, ये जो कोरोना की वबा है, इसमें हम फील करते हैं कि हमारे पास अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बहुत सारी नेमतें थी जो अब मैसर नहीं रहीं। हम आज़ादी से अपने घर से निकल सकते थे, हम अपने फंक्शंस कर सकते थे, हम मसाजिद में जाके नमाज़ें पढ़ते थे, जुमे की नमाज़ अदा करते थे, रमज़ान में क़यामुल लैल करते थे, हम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के घर तक जा सकते थे, हज कर सकते थे, उमरा कर सकते थे, ये सारी हमारी क़ुव्वतें थीं, और ये क़ुव्वतें हमसे एक एक करके छिनती चली गईं। इसी तरह से रिस्क से मुराद ये है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त तुम्हें माल से तुम्हारी मदद करेगा, बेटे अता करेगा और बरकत अता करेगा तुम्हारी नहरों में, तुम्हारी खेतियों में, यहाँ तक कि वो ज़मीन को तुम्हारे लिए जन्नत बना देगा। इसी तरह से जब ज़मीन पर ये सब कुछ आराम से मिल रहा हो तो ज़िंदगी बहुत अच्छी गुजरती है, एक ऐसी ज़िंदगी कि जिसमें इंसान को ज़हनी तौर पर और दिली तौर पर और रूहानी तौर पर आसूदगी और इत्मीनान महसूस होता है। आज हम उस आसूदगी और इत्मीनान से महरूम हो चुके हैं, और इसकी वजह यही है कि हमने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की नाफ़रमानियों का रास्ता भी इख्तियार कर रखा है, और हमने ये फ़ैसला कर रखा है कि हम इन नाफ़रमानियों को अपनी ज़िंदगी में अपनाए ही रखेंगे, हम इनको तर्क करके इस्तग़फ़ार और तौबा के रास्ते पर नहीं आना चाहते। तो ये हैं इस्तग़फ़ार के वो चंद फ़ायदे, चंद क्या बल्कि इससे सारे फ़ायदे एक मुसलमान को हासिल होते हैं, जिनका ज़िक्र कुरान करीम में भी किया गया है और हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस में भी किया गया है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें हिम्मत और तौफीक अता करें कि हम अपना मुहासबा नफ्स करें, अपने नफ्स की इस्लाह करें, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की नाफरमानी को अपनी ज़िंदगी से निकाल बाहर करें। अब इसके बाद मैं आपसे शेयर करना चाहूँगी कि वो कौन से मौके ऐसे हैं या अम्बिया ने किस तरह से
अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से मग़फ़रत तलब की, और मैं सारे तो नहीं शेयर कर सकूँगी, सिर्फ चंद यहाँ आपके सामने रखूँगी। मिसाल के तौर पर देखिए, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और उनकी ज़ौजा मोहतरमा ने किस तरह से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से मग़फ़रत तलब की और क्या अल्फाज थे जो उन्होंने अदा किए। हमें भी ये दुआ याद कर लेनी चाहिए और इसी नीयत से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से मग़फ़रत तलब करनी चाहिए और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की नाफरमानियों से आहिस्ता आहिस्ता अपने आप को निकालना चाहिए। रब्बना ज़लमना अनफुसना व इल्लम तग़फिर लना व तरहमना लनकूनन्ना मिनल खासिरीन। अल्लाह ताला, हमने अपने ऊपर बड़ी ज़्यादती की, आपकी नाफरमानी करके अपना नुकसान किया, अब अगर आप हमें बख्शेंगे नहीं और हम पर रहम नहीं करेंगे, हम खसारा पाने वालों में से हो जाएंगे। फिर इसी तरह से हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने भी अपने रब से इस्तग़फ़ार तलब किया और उनके अल्फाज क्या थे, देखिए सूरह नूह की आयत नंबर 28। रब इग़फ़िरली वली वालिदैया वली मन दख़ला बैतिया मुमिनन वलिल मुमिनीना वल मुमिनात। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने भी सूरह इब्राहीम की आयत नंबर 41 के मुताबिक इन अल्फाज में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से इस्तग़फ़ार तलब किया। रब्बना इग़फ़िरली वली वालिदैया वलिल मुमिनीना यौम यक़ूमुल हिसाब। इसी तरह से मिसाल के तौर पर देखिए, हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम इन अल्फाज में अपने रब से मग़फ़रत तलब किया करते थे, रब इग़फ़िरली, अल्लाह ताला मेरी मग़फ़रत कर दीजिए। हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम ने इन अल्फाज में अपने रब से मग़फ़रत तलब की और इनके बारे में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का सूरतुल अंबिया की आयत नंबर 87 में इरशाद है कि मोमिनों को भी हम इन अल्फाज से इसी तरह से नजात अता करेंगे। और वो अल्फाज क्या थे, ला इलाहा इल्ला अंता सुबहानका इन्नी कुंतु मिनज़ ज़ालिमीन। फिर इसी तरह से देखिए, आते हैं हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत की तरफ कि आपने किन अल्फाज में और कहाँ कहाँ किन किन मौक़ों पर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से मग़फ़रत तलब की है। जैसा कि मैंने इस सेशन के स्टार्ट में आपसे जिक्र किया कि बैतुल खला से निकलते हुए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते गुफराना का, अल्लाह ताला मैं आपकी मग़फ़रत तलब करता हूँ। और क्यों तलब करते थे, उसकी दोनों वजूहात भी मैंने आपसे शेयर कर दी। इसी तरह से देखिए, सुबह शाम के अस्कार में एक दुआ है जिसको हम सैयदुल इस्तग़फ़ार कहते हैं और इस दुआ की बहुत फजीलत आई है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, जिस शख्स ने सच्चे दिल के साथ सुबह के वक्त ये दुआ मांगी, सुबह शाम के अस्कार में, और फिर रात से पहले उसका इंतकाल हो गया, तो वो जन्नत वालों में से है। और जिसने रात को यानी शाम के अस्कार में इस दुआ को पढ़ा, और ये उन अस्कार में शामिल है सैयदुल इस्तग़फ़ार, और फिर रात के वक्त उसका इंतकाल हो गया सुबह होने से पहले, तो वो जन्नत में दाखिल किया जाएगा। और ये सैयदुल इस्तग़फ़ार कहलाती है और हम इसे सुबह शाम के अस्कार में इस तरह से पढ़ते हैं, अल्लाहुम्मा अंता रब्बी ला इलाहा इल्ला अंता खलक़तनी व अना अब्दुका व अना अला अहदिका व वअहदिका मुस्ततातु अऊज़ु बिका मिन शर्रि मा सनअतु अबू उलका बिनिअमतिका अलैया व अबू उलका बिज़म्बी फ़ग़फ़िरली فَإِنَّهُ لَا يَغْفِرُ الذُّنُوبَ إِلَّا أَنْتَ। तो ये वो दुआ है जो हम सुबह शाम के अस्कार में पढ़ते हैं। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि मैं अपने रब से एक दिन में 70 दफ़ा या 100 दफ़ा से ज़्यादा इस्तग़फ़ार तलब करता हूँ। और इसका तरीक़ा ये है कि आप इशा की नमाज़ के बाद अपनी इबादत का अख्तिताम या तहज्जुद के लिए क़ियामुल लैल करने के बाद अपनी इबादत का इख्तिताम इस्तग़फ़ार पर करें, और इसके लिए आप अस्तग़फिरुल्लाह व अतूबु इलैह 100 दफ़ा पढ़ सकते हैं। 5 मिनट से ज़्यादा नहीं लगते, लेकिन ये एक इंतहाई अजीम इबादत है, इसको तर्क करने की गुंजाइश हमारे पास नहीं है। और ये भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का फ़ज़ल है कि उसने बहुत छोटी छोटी इबादतों पर जो चंद मिनट में हो जाती हैं हमारे लिए इतने बड़े अजर व सवाब रखे हैं। फिर देखिए, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आदत थी कि जब आप अपनी नमाज अदा करके फारिग होते तो बुलंद आवाज़ से 3 दफ़ा अस्तग़फिरुल्लाह कहा करते। अम्मा आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाती हैं, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने इंतकाल से कबल ये अल्फाज कसरत से अदा किया करते, सुबहानका व बिहम्दिका अस्तग़फिरुका व अतूबु इलैक। इसी तरह से देखिए,
ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے سجدے میں یہ دعا کیا کرتے تھے، اللہم اغفر لی ذنبی کلہ دقہ وجلہ واولہ وآخرہ وعلانیتہ وسرہ۔ اسی طرح سے دو سجدوں کے درمیان آپ مغفرت کی دعا طلب کیا کرتے، جو کہ میں نے آپ سے ابھی شیئر کیا تھا کہ حضرت سلیمان علیہ السلام بھی اسی طرح دعا کرتے تھے، رب اغفر لی رب اغفر لی۔ اسی طرح سے مسجد میں داخل ہوتے ہوئے ہمیں سکھایا گیا ہے کہ ہم یہ کہہ کے داخل ہوں، رب اغفر لی ذنوبی وافتح لی ابواب رحمتک، اے اللہ تعالیٰ میرے گناہوں کو معاف کر دیجئے اور اپنی رحمت کے دروازے اسی طرح مجھ پہ کھول دیجئے جس طرح مسجد کے یعنی آپ کے گھر کے دروازے میرے لیے کھلے ہیں۔ اسی طرح سے دیکھیے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب رات کو سونے لگتے تو آپ فرماتے، بسم اللہ وضعت جنبی اللہم اغفر لی ذنبی، اے اللہ تعالیٰ میرے گناہوں کو معاف کر دیجئے گا، تو آخری دعا بھی آپ کی زبان پر یہی ہوتی۔ پھر اسی طرح سے تشہد اور سلام کے درمیان دعائیں اللہ رب العزت سے کی جا سکتی ہیں، اور ان میں سے ایک دعا ہے، اللہم اغفر لی ما قدمت وما اخرت، اے اللہ تعالیٰ مجھے مغفرت کر دیجئے گا اس حوالے سے جو عمل میں نے پیش کیے اور جن سے میں رہ گیا، وما اسررت وما اعلنت وما انت اعلم به منی انت المقدم وانت المؤخر لا الہ الا انت۔ اسی طرح سے آپ دیکھیے ایک اور موقع، اور یہ چند موقع میں نے آپ سے شیئر کیے ہیں، سارے نہیں ہیں، استغفار طلب کرنے کا یہ ہے، جب ہم مجلس ختم کر کے اٹھتے ہیں تو یہ دعا پڑھیں، سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک۔ تو یہ ہیں وہ چند مواقع جو کہ میں نے آپ سے شیئر کیے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ان مواقعوں پر اللہ رب العزت سے استغفار طلب کیا کرتے تھے۔ اللہ تعالی ہمیں ہمت اور توفیق عطا فرمائے کہ ہم اپنے دین کو سیکھیں، اس پر عمل کریں، خود بھی اس سے فائدہ اٹھائیں اور اپنے پیاروں تک اس کو پہنچائیں تاکہ ان کی بھی آخرت کی تعمیر ہو سکے اور وہ دنیا کے ساتھ آخرت میں کامیابی پائیں۔ سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک۔